क्या तुम्हें पता है तुम्हारे कान हर वक्त सुनते रहते हैं, चाहे तुम सो रहे हो, लेकिन दिमाग खुद तय करता है कि किस आवाज को ब्लॉक करना है और किसे अलार्म की तरह सिग्नल देना है। तुम्हारा पेट अपने आप ब्रेन से बात करता है, इसे सेकंड ब्रेन कहा जाता है। इसमें लगभग 10 करोड़ न्यूरॉन्स होते हैं जो तुम्हारे मूड और डिसीजंस पर असर डालते हैं। सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि तुम्हारी जीभ का प्रिंट तुम्हारी उंगलियों के फिंगरप्रिंट जितना ही यूनिक होता है। दुनिया में कोई भी दो इंसान एक जैसे टंग प्रिंट शेयर नहीं करते। और सोचो, अगर तुम्हारी ब्लड वेसल्स को सीधा जोड़ दिया जाए तो वो धरती को 2 बार घेर सकती हैं। यानी तुम्हारा शरीर सिर्फ जिंदा नहीं है, ये तो नेचर की सबसे बड़ी इंजीनियरिंग मशीन है।